वेरी गुड मॉर्निंग माय डियर स्टूडेंट, माय डियर स्टूडेंट, एज यू नो दैट दिस अकाउंटेंसी क्लास 11 एंड टुडे वी आर स्टार्टिंग अ न्यू चैप्टर एंड द न्यू चैप्टर नेम इज फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑफ सोल प्रोपराइटरशिप। फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑफ सोल प्रोपराइटरशिप, इन द अदर वर्ड वी कैन से दिस अ फाइनल अकाउंट। माय डियर स्टूडेंट, फाइनल अकाउंट, आखिरी अकाउंट। Why we are preparing this account? Why we are learning the financial statement? Because my dear student, this is second name of the financial statement, the final account. Final account means आखिरी account. आखिरी account का मतलब है कि यहाँ पर हम calculate करेंगे profit and loss. We will calculate the profit and loss in the final account. My dear student, if you want to start any business, definitely your aim is to earn a profit. And if you want to earn profit, at the end of the year you will calculate the profit. So my dear student, now in this chapter we will learn that how to calculate the profit. The chapter name is financial statement of sole proprietorship. कौन से किसका हम financial statement बना रहे हैं, final account? Sole proprietorship, जिसमें केवल अकेला owner होगा। तो now we are starting, my dear student. This is simple basic meaning, my dear student. Meaning is this, financial statement are the statement prepared at the end of accounting period to determine financial performance, कि financial performance कहाँ से आई है, और financial performance के लिए हम बनाएंगे balance sheet। आगे लिखा that is profit earned and loss incurred during the year, या तो हमने profit कमाया है या loss हुआ है, तो किस में सीखेंगे हम, financial statement में। So my dear student, if you want to calculate the profit and loss, so in this chapter we will learn trading account, profit and loss account and balance sheet. These three things is very important. Trading account, in the trading account direct expenses will come, in the P&L account profit and loss account indirect expenses will come, and in the balance sheet as you know that all the assets and liabilities will come, my dear student. So my dear student, because balance sheet to aapne pehle bhi seekhi hai in the accounting question chapters, in the balance sheet assets and liabilities will come, but in trading account and P&L account all expenses income will come. Expenses, my dear student, there are two types of expenses, direct expenses and indirect expenses. Direct expenses are those expenses which are related to production of factory. In the simple word hum keh sakte hain jo factory ke andar ke jo kharche hain wo direct expenses hain. Jab saman ban raha hai factory mein aur usse banate banate directly us pe jo kharche kiye ja rahe hain, that is called direct expenses. फैक्ट्री में सामान बन गया, इसके बाद भी उस पर खर्चे हो रहे हैं, डैट इज़ कॉल्ड इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। तो ऑल डायरेक्ट एक्सपेंसेस विल कम इन द ट्रेडिंग अकाउंट, ऑल इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस विल कम विल द इन द पी&L अकाउंट, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। डायरेक्ट एक्सपेंसेस ट्रेडिंग अकाउंट में, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस पी&L अकाउंट, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आएंगे। इस तरह से हम बना पाएंगे अपना ट्रेडिंग और पी&L, एंड वी कैन कैलकुलेट द प्रॉफिट एंड लॉस, माय डियर स्टूडेंट। सो नाउ दिस इंपॉर्टेंट थिंग, नेट ऑब्जेक्टिव or needs or importance of financial statement. What are the importance of the financial statement? Why we are learning the financial statement? ये बड़ा ज़रूरी है, my dear student. तो यहाँ पर हम देखते हैं, first point, A point is trading and profit and loss account, also known as income statement. Trading account and P&L account, also known as this income statement account. So my dear student, if we are preparing the financial statement, definitely we have to prepare the trading and profit and loss account. And if we are preparing the trading and profit and loss account, तो बहुत सारे हमें benefit मिलेंगे। Number first benefit or first importance is determine gross profit and gross loss. Yes, my dear student, if you are preparing the trading account, so by the help of the trading account, you can calculate the gross profit or gross loss. Gross means which is not accurate. Accurate profit loss नहीं है. Because in the trading account only direct expenses will come. Direct expenses, इसका मतलब हम ये देखते हैं कि अभी सामान बनाया फैक्ट्री में, फैक्ट्री में बनाते ही अगर सेल आउट हो जाए तो फिर कितना फ़ायदा हो सकता है। इनडायरेक्ट एक्सपेंसिस हमने जोड़े ही नहीं है, अभी हमने फैक्ट्री से बाहर निकलने के बाद भी कुछ खर्चे होंगे वो माइनस नहीं करें, हम बस ये देखना चाहते हैं फैक्ट्री के अंदर सामान बनाया अगर उसी समय सेल आउट हो जाए तो क्या फ़ायदा होगा। तो डेट इज़ कॉल्ड ग्रॉस प्रॉफिट, अदरवाइज ग्रॉस लॉस। एंड माई डियर स्टूडेंट, सेकेंड पॉइंट इज़ as determine the net profit. Yes, my dear student, after trading account we will prepare the profit and loss account, and if you are calculating the if you are maintaining the profit and loss account,
तो इन द पी एंड एल अकाउंट ऑल इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस विल कम, तो डायरेक्ट एक्सपेंसेस तो कहाँ माइनस हो गए ट्रेडिंग अकाउंट में, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस कहाँ माइनस हो जाएंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, और अब इससे जो प्रॉफिट निकलेगा वी कैन से दिस इज अ नेट प्रॉफिट, अदरवाइज नेट लॉस, नेट मीन्स एक्यूरेट प्रॉफिट एंड एक्यूरेट लॉस, एंड बाय द हेल्प ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट वी कैन कैलकुलेट द नेट प्रॉफिट एंड नेट लॉस माय डियर स्टूडेंट. नंबर थर्ड पॉइंट इज अ कंपैरिजन, कंपैरिजन विद प्रीवियस ईयर्स प्रॉफिट इस माय डियर स्टूडेंट, बिकॉज अगर आप इस साल की बैलेंस शीट बना रहे हैं ट्रेडिंग पे अलग बना रहे हैं तो डेफिनेटली पिछले साल का भी बनाया होगा, तो लास्ट ईयर प्रॉफिट लॉस क्या हुआ था, इस साल प्रॉफिट लॉस क्या होगा, डेफिनेटली यू कैन कंपैरिजन, और उसके सारी चीज़ों को भी कंपेयर कर सकते हैं कि रीज़न क्या रहे हैं. तो बिकॉज दिस वी आर प्रिपेयरिंग द स्टेटमेंट, इन द स्टेटमेंट ऑल द एक्सपेंसेस ऑल द इनकम एवरीथिंग इज हियर, तो डेफिनेटली वी कैन कंपेयर माय डियर स्टूडेंट, डिटेल कंपैरिजन वी कैन डू. नंबर फोर्थ पॉइंट इज अ डिटेल ऑफ एक्सपेंसेस इनकम, यस माय डियर स्टूडेंट, जैसे कि मैं पिछले पॉइंट में बता रहा था यहाँ पर डिटेल एक्सपेंसेस एंड इनकम विल कम, तो बाय द हेल्प ऑफ द एक्सपेंसेस एंड इनकम वी कैन कैलकुलेट द प्रॉफिट एंड लॉस, बिकॉज इफ द इनकम इज हायर देन द एक्सपेंसेस देन द प्रॉफिट विल कम, इन द इफ द एक्सपेंसेस इज मोर देन द इनकम देन द लॉस विल कम. एंड माय डियर स्टूडेंट एवरी एक्सपेंसेस एंड एवरी लॉस विल बी कम इन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट, तो डेट्स वाई डिटेल एक्सपेंसेस एंड इनकम विल कम, डेट्स वाई वी कैन सी इजीली कि हमने कहाँ पर क्या कौन से खर्चे करे हैं और कौन कौन सी इनकम जनरेट करी है, कुछ गलतियाँ हुई हमसे तो वो भी हम चेक कर सकते हैं. तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात है, डिटेल एक्सपेंस इनकम्स विल कम इन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट. नेक्स्ट इज रिजर्व, रिजर्व इज सेविंग, माई डियर स्टूडेंट इफ़ यू वॉन्ट टू सेव समथिंग तो कहाँ से सेव करेंगे, प्रॉफिट में से, प्रॉफिट कौन निकाल रहा है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट, तो डेफिनेटली फाइनेंशियल स्टेटमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज बाय द हेल्प ऑफ द फाइनेंशियल स्टेटमेंट वी कैन कैलकुलेट द प्रॉफिट, और जो प्रॉफिट होगा तो बाय द हेल्प ऑफ द प्रॉफिट वी कैन मेंटेन द रिजर्व, तो डेट्स वाई इस पॉइंट के लिए भी हमारे लिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट जरूरी हो जाता है. एंड द लास्ट पॉइंट इज अकाउंटिंग रेशियोज, माय डियर स्टूडेंट अकाउंटिंग रेशियो इज अ चैप्टर वी विल लर्न इन द 12th क्लास, दिस अ वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर, एंड माय डियर स्टूडेंट इस चैप्टर के अंदर जो भी हम टर्म्स सीखने वाले हैं उससे ही हम रेशियो कैलकुलेट करेंगे, तो इसीलिए अकाउंटिंग रेशियोज के लिए भी ये चैप्टर ज़रूरी हो जाता है. नाउ अगर हम अब सेकंड पॉइंट भी पढ़ते हैं, बी पॉइंट, अगर हम बैलेंस शीट बना रहे हैं या बैलेंस शीट को अदर वर्ड में कह सकते हैं पोजीशन स्टेटमेंट, तो उससे हमें क्या बेनिफिट मिल सकते हैं माय डियर स्टूडेंट. नंबर फर्स्ट बेनिफिट इज अ सर्टेन फाइनेंशियल पोजीशन इस माय डियर स्टूडेंट, इफ इन द बैलेंस शीट एसेट्स एंड लायबिलिटीज विल कम, तो फाइनेंशियल पोजीशन हमें पता चल जाती है हमारी बिजनेस की फाइनेंशियल कंडीशन क्या है, वट आर द एसेट एंड वट आर द लायबिलिटीज. सेकेंड पॉइंट इज अ कंपेरिजन विद द प्रीवियस ईयर, यस माई डियर स्टूडेंट प्रीवियस ईयर एसेट्स एंड लायबिलिटीज एंड करंट ईयर एसेट्स एंड लायबिलिटीज वी कैन कंपेरिजन ईजीली कंपेयर कि पहले कितनी एसेट थी अब कितनी एसेट हो गई, कंपेरिजन कर सकते हैं अगर हमारे पास बैलेंस शीट है तो. एंड द लास्ट पॉइंट ऑफ दिस डिटरमाइन सॉल्वेंसी पोजिशन, सॉल्वेंसी यस माई डियर स्टूडेंट एक वर्ड होता है इंसॉल्वेंसी, इंसॉल्वेंसी का मतलब दिवालिया हो जाना, लेकिन अगर कोई बिजनेस दिवालिया नहीं हुआ वो सॉल्वेंट है, तो यहाँ पर हम अपने बैलेंस शीट से सॉल्वेंसी चेक कर सकते हैं. इफ़ एसेट एंड लायबिलिटीज आर इक्वल इट्स मीन इट इज़ सॉल्वेंट, और इट इफ एसेट एंड लायबिलिटीज नॉट इक्वल इफ लायबिलिटीज मोर देन द एसेट्स, तो उस कंडीशन में हम इंसॉल्वेंट हो सकते हैं अगर हम खुद जाके डिक्लेयर करें कोर्ट में कि हम इसे बैलेंस नहीं कर पाएंगे. इफ़ लायबिलिटीज इज मोर देन द एसेट्स इन दैट कंडीशन बिजनेस विल बी इंसॉल्वेंट. तो माय डियर स्टूडेंट दिस इंपॉर्टेंट पॉइंट, तो इनकम स्टेटमेंट ट्रेडिंग और प्रॉफिट लॉस से भी बेनिफिट है और बैलेंस शीट से भी बेनिफिट मिल रहे हैं हमें, तो दीज आर द बेनिफिट्स माय डियर स्टूडेंट. माय डियर स्टूडेंट आई होप यू अंडरस्टूड, थैंक यू सो मच एंड गॉड ब्लेस यू माय डियर स्टूडेंट.